नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सक्सेस 98 पर। यहाँ पर आरबीएमबी मशीन चल रही है। ये मशीन पे ये ब्रिज का काम हो रहा है। जो ट्रैक होती हैं, ट्रैक के ऊपर जो ओवर ब्रिज, फ्लाईओवर बनती हैं, ब्रिज बनते हैं, तो ब्रिज के नीचे का काम नहीं हो पाता है, तो ये मशीन स्पेशली इसके लिए आया हुआ है। और ये मशीन का काम क्या है कि इस पर जो ये दिख रहा है ऊपर प्लेट जैसा बना हुआ है, ये प्लेट से उठा देते हैं ऊपर। इसको देखो उठा रहा है। ये उठाने के बाद में ये लोग ऊपर चढ़ जाएंगे। चढ़ने के बाद में पहले इसकी साफ़ सफाई करेंगे। साफ़ सफाई करने के बाद में इसमें पेंटिंग करेंगे पूरा। और पेंटिंग करने के बाद में ये नट बोल्ट वगैरह सब चेक करेंगे, ढीला वगैरह तो नहीं है। तो स्पेशली इसीलिए ये मशीन आई हुई है। और ग्रुप डी में 17 पोस्ट होती हैं पूरा। 17 पोस्ट में ये यहाँ पे इस ब्लॉक में कम से कम 4 या 5 पोस्ट वाले लोग हैं। इसमें IRW है और ब्रिज वाला आदमी है, ट्रैक मशीन वाला भी है, और टीवे वाला भी है, इलेक्ट्रीशियन है। इन सब का अलग अलग काम है। इसमें देखिए जो ट्रैक मशीन वाला है, ट्रैक मशीन का काम ये है, वो मशीन को मेंटेन करके ये जो ऊपर लिफ्ट कर रहा है, सबको उठाने वाला जो ये पोर्शन है, ये रिमोट से चल रहा है। और रिमोट से चलाने का काम ट्रैक मशीन वाले का है। इसमें ये देखो, इसको बैठ गया ये लोग। अब बैठने के बाद में इसको घुमाएगा। अब देखिए धीरे धीरे घुमाएगा। ये चारों तरफ घुमाता है। ये घुमाने पर क्या है कि उसमें जो बैठे लोग रहते हैं, वो हर एक पार्ट के पास, ब्रिज के हर एक जहाँ भी जितना भी एरिया उनको कवर करना होता है उसके पास पहुँच जाते हैं। देखिए घुमा रहा है, और ये घुमा के इधर करेगा तो इधर थोड़ा दूरी बढ़ जाएगी, तो ऊपर तक थोड़ा चेक कर लेगा। इसमें क्या करते हैं लोग, जो ये देखो ऊपर बैठा हुआ है, ये है IW, मतलब ये क्या नाम है इसका, पेंटर, कारपेंटर जो होता है, जो देखे होंगे। कारपेंटर नहीं है, ये पेंटर है। 17 पोस्ट में एक पेंटर की पोस्ट होती है, जिसमें ब्रिज वाला होता है। तो ब्रिज वाले का आदमी है। ये क्या करेगा, अभी साफ़ सफाई करेगा। इसकी साफ़ सफाई करने के बाद में इसकी पेंटिंग करेगा। और ये देखिए इधर घुमा दिया। ये मशीन का ही इतना ही घूमता है, ये चारों ओर, मतलब 360 नहीं घूमता है, ये सिर्फ 180 डिग्री तक घूमता है, लेफ़्ट फिर राइट कर देगा। और देखिए साफ़ सफाई कर रहे हैं। साफ़ सफाई करने के बाद इसकी पेंटिंग करेंगे ये लोग। पेंटिंग करने के बाद में इनके जो नट बोल्ट दिख रहे हैं ना, ये सारे नट बोल्ट चेक करते हैं। इसमें क्या होता है कि रात का ब्लॉक है, तो 2 घंटे में एक ब्रिज लगभग हो जाता है। तो ये पूरे इसमें कम से कम 10-15 लोग रहते हैं, बहुत आदमी रहते हैं इसमें, 10-15 लोग रहते हैं। अभी तो पेंटिंग इधर का पेंटिंग कर दिया। अब ये घुमा रहा है इधर की साइड, राइट साइड में। अब उधर घुमाएगा, उधर घुमा के फिर उधर भी सेम काम करेगा। करने के बाद में फिर आगे मशीन चला के आगे लेंगे, फिर आगे ये वाले पोर्शन पे करेंगे। ऐसे ऐसे घुमा के चला के ये आगे कर करके ये पूरा ब्रिज को कवर कर लेगा। तो ये ग्रुप डी का काम लिया। और ग्रुप डी में इतने सारे लोग हैं, 4 ही लोग बता रहा हूँ मैं, तो 17 पोस्ट होती हैं। 17 पोस्ट में ये 4 लोग का ही काम यहाँ पता लगेगा आपको। सबका अलग अलग काम होता है, अलग अलग सैलरी होती है, अलग अलग टाइम टेबल होता है। तो देखिए ये देखो, अब इधर घुमा लिया। अब ये राइट में घुमाएगा, और राइट में घुमा के लेके जाएगा उधर, तो उधर वाले चेक करेगा। इसमें खतरा रहता है। उसमें देखो साइड वॉल भी दिया ऊपर, मतलब घुमाने को पकड़ के बैठे रहने के लिए, लेकिन वो लोग नहीं घुमाया है। वो लोग जैसे कंफर्ट रहता है वो लोग करता है। इसमें ज़्यादा तो नहीं, लेकिन वो स्लो चलता है, इसमें गिरने का डर नहीं रहता है, बहुत स्लो चलता है। उसमें बैठा रहेगा, अब वो अपनी जगह पे ले लेगा, फिर वो उठा देंगे ऊपर, फिर जहाँ उनको पेंट करना है पेंट कर लेंगे, नट बोल्ट चेक कर लेंगे, फिर आगे चले जाएंगे हम लोग। उसमें ग्रुप डी के साथ साथ में SSC JEE टेक्नीशियन सब साथ में हैं, तो सब लोग इसमें मिलकर काम करते हैं। अच्छा काम है। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।